षड रस 6 टेस्ट्स होते हैं, स्वादु, अम्ल, लवण, कटु, तिक्त, कषाय। पहले के 3 टेस्ट मीठा, खट्टा, नमक कफ को बढ़ाते हैं। वसंत ऋतु में मीठा कम खाना है, खट्टा अवॉइड करना है, लवण हाई सॉल्टेड फूड्स को भी अवॉइड करें। कटु, तिक्त, कषाय बाद के 3 टेस्ट कफ को कम करते हैं। कटु यानी कड़वा, कड़वे में करेला, परवल, ड्रमस्टिक, मेथी दाना, गीली हल्दी ले सकते हैं। तिक्त यानी पंजेंट स्पाइसी फूड्स, स्पाइसी फूड्स में सारे मसाले जैसे काली मिर्च, हल्दी, लौंग, अदरक, लहसुन सभी मसाले कफ को कम करते हैं। कफ प्रकृति इन मसालों को और काढ़ा को एंजॉय करे। वात और पित्त प्रकृति मॉडरेट लेवल पर मसालों को ले। कषाय यानी कसेला एस्ट्रिंजेंट फूड्स, आयुर्वेद के अनुसार पान, छाछ, अनार, शहद, आंवला का टेस्ट कसेला है, इसीलिए छाछ और शहद का पानी ले सकते हैं। लास्ट एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट, वसंत ऋतु में अग्नि मंद होती है, इसीलिए खाना 2 निवाले कम खाएं जिससे खाना अच्छे से डाइजेस्ट हो। रेगुलर योग प्रैक्टिस करें और एक्टिव लाइफस्टाइल को मेंटेन करें।